दोस्तों, आप जानते हैं कि ये हिसगेट क्या है आईफोन 7 का? अगर आप नहीं जानते तो देखते रहिए वीडियो। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि ये आईफोन हिसगेट क्या है, किस तरीके से आईफोन 7 में आवाज़ आ रही है। मैंने इस वीडियो को 6 पार्ट में बांटा है कि साउंड क्या होती है, क्या ये पहली बार हो रहा है, इसके पीछे रीज़न क्या है, क्या आईफोन ख़राब हो गया है, क्या आप कुछ कर सकते हैं और इसको ठीक कैसे कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को देखते रहिएगा और ज़रूर से लाइक और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम पहले पॉइंट के बारे में बात करते हैं कि ये हिस साउंड क्या होती है। ये हिस साउंड आपको एक बहुत ही नॉमिनल साउंड कॉइल की जैसे आवाज़ होती है, इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स की जैसे आवाज़ होती है, जैसे रेडियो या एफएम में जैसे आवाज़ होती है। जैसे अगर आपके पहले चैनल चले जाता था वैसे आवाज़ होती है, तो वैसे ही नहीं, बहुत ही कम आवाज़ आती है जो नॉर्मली पता ही नहीं चलती कि कोई आवाज़ है कि नहीं है। अगर आप जब तक उसको गौर से ना सुने तब तक नहीं पता चलता कि आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही। और ये तभी आती है जब ये हमारे जब कोई प्रोसेसर कोई ज़्यादा काम कर रहा हो, जैसे कोई अपलोड कर रहा हो या कोई गेमिंग कर रहा हो, तो एक हिस कर तरीके से आवाज़ आती कर ऐसे करके आवाज़ आती है। तो चलिए अब हम दूसरे पॉइंट की बात करते हैं। क्या है, ये पहली बार हो रहा है? ये सिर्फ आईफोन में नहीं, काफ़ी फ़ोन में भी हो सकता है। और सुनने में आ रहा है कि यूज़र्स बताते हैं कि जो पुराने आईफोन हैं उनमें भी ऐसी आवाज़ आती है जब भी हमारा प्रोसेसर ज़्यादा लोड करता है। अब तीसरे की बात करते हैं, ये रीज़न क्या है। ये एक थर्मल नॉइज़ या कॉइल वाइनिंग हो सकती है, या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट भी हो सकता है ये, या शायद आरएफ ट्रांसमीटर का कोई इंटरफेरेंस है जो स्पीकर सिस्टम के साथ हो रहा है। तो बेसिकली ये कॉइल नॉइज़ होती क्या है? कॉइल नॉइज़ हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉइल से होती है। ये तब होती है जब हमारा कॉइल पूर्ली सिक्योर्ड होता है सर्किट बोर्ड के साथ, या पूर्ली डैम्प्ड होता है। बाकी तो हमें आईफोन के जो इंजीनियर्स उनके ऊपर छोड़ देना चाहिए, क्योंकि वो अच्छी तरीके से जानते हैं और उनको पक्का यकीन है, वो कस्टमर केयर बहुत ही अच्छा है उनका, वो इसको रेक्टिफाई कर देंगे। तो चलिए वेट करते हैं आईफोन क्या कहता है। तो अब हम बात करते हैं चौथे पॉइंट की, क्या आईफोन ख़राब हो गया है? जी नहीं दोस्तों, बिल्कुल भी आपका फ़ोन ख़राब नहीं है। मुझे नहीं लगता कि आपका फ़ोन ख़राब हुआ। ये एक नॉर्मल सी बात है, और अगर ये लगता है आईफोन वालों को तो वो पक्का से इसको एड्रेस करेंगे। और इसको जैसे कि मैंने बोला था, कस्टमर केयर उनको बहुत ही अच्छा है, बहुत ही शानदार, इसी चीज़ के लिए पैसे लेते हैं वो, तो वो इसको ज़रूर ठीक कर देंगे। तो नहीं, ख़राब नहीं हुआ, आप ये फ़ोन ले सकते हैं। पांचवी बात करते हैं, क्या आप इसके लिए कुछ कर सकते हैं? अभी तक तो आईफोन वालों ने ये एड्रेस ही नहीं किया है इशू, तो आप उनके पास लेके भी नहीं जा सकते इस इशू को। तो लेकिन जैसे कि मैंने बोला, कस्टमर केयर बहुत ही अच्छा है इनका, तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप बस ले लीजिए, और मेरी तरफ से तो ले सकते हैं इसको, या फिर आप वेट कर लीजिए। लेकिन ये ख़राब नहीं है, और लेट आईपल एड्रेस दिस इशू। तो हमारा आखिरी जो पॉइंट है कि इसको ठीक कैसे करें। तो ठीक करने का तो दोस्तों बहुत ही सिंपल है कि आप मतलब कि पहली बात तो ये कोई प्रॉब्लम है ही नहीं इतनी बड़ी कि आपको ठीक करना पड़े। लेकिन अगर आप चाहते हैं तो पावर वर्क ना करें, मतलब कि जैसे ज़्यादा गेमिंग ना करें, या बहुत ही हैवी वीडियो एडिटिंग ना करें, या फिर जब क्लाउड से सिंक होता है ज़्यादा डेटा तब होता है ये। तो मेरे हिसाब से तो ये है। बाकी आप जब आईफोन इंडिया में आया तो पक्का से लीजिए, ऐसे इसमें कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। और अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर छोड़िएगा, और मेरे को बताइएगा कि मैं अपने वीडियोस कैसे इंप्रूव कर सकूं, और किस टॉपिक के बारे में वीडियोस देखना चाहते हैं अगली। तो थैंक यू दोस्तों देखने के लिए। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा। थैंक यू।